guys, welcome to day 20 of me opening my 30 birthday gifts. चलो मम्मी आज क्या खोलना है? आज का गिफ्ट ये परफ्यूम? मिनीसो कैंडल डिफ्यूजर, ये है आज का गिफ्ट. एक्चुअली आई रियली लाइक इट. हमारे घर में लिविंग रूम में भी ये यूज होता है एंड मेरे वॉशरूम में भी ये यूज होता है. एंड मिनीसो से लाइक द ओनली डिफ्यूजर दैट आई लव इज दिस वन, वैनिला लाटे. ये वाली एक ऐसी गिफ्ट है जो एक्चुअली बहुत यूज होने वाली है एंड मैं इसको आई थिंक सो कल से स्टार्ट कर दूंगी यूज करना. ये है डे 20 का गिफ्ट. मुझे तो काफी पसंद आया. कम बैक टुमारो फॉर डे 21.